जी दोस्तों सत श्री अकाल किद्दां हो दोस्तों आ तुसीं देख रहे हैं i20 ते इह च गड्डी च प्रॉब्लम दोस्तों आ गई आ। ये गड्डी टक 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 की आवाज़ आउण लग गई आ ते गड्डी बहुत ज़्यादा ब्लैक स्मोक दिखा रही है और वाइट स्मोक दिखा रही है। तो ये हुण गड्डी टो हो के मेरे को लेके आया वा कस्टमर, तो कस्टमर नूं लगा वा इदां वा रास्ते दिखाई सी ते गड्डी चो टक टक की बहुत ज़्यादा आवाज़ आ रही सी। तो रास्ते मकैनिक नूं दिखाई आ, तो मकैनिक ने ये इंजन के प्रॉब्लम पै गई है, ये कनैक्टिंग रोड वगैरह खराब हो गई है, इस करके कनैक्टिंग रोड की आवाज़ आ रही है टक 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 दी। तो कस्टमर फिर मेरे को लैके आया बन के, तो हुण तुहानूं दिखाउणे इहनूं स्टार्ट करके। तो ये है गड्डी 2011-12 मॉडल आ। तो गड्डी च प्रॉब्लम तुहानूं दस दियां की आ, तो तुहानूं भी हुण एक बारी चैक करवाने स्टार्ट करके। चल भी मार सैल्फ। तो ये आ दोस्तों ये पै गई है प्रॉब्लम दोस्तों, पै गई है फ्यूल इंजैक्टरां दे विच। फ्यूल इंजैक्टर दे डेल्फी दे आ, ठीक है दोस्तों। तो इंजन भी मिस कर रहा वा इहदा। तुसीं आवाज़ सुनो दोस्तों। चल ठीक है दोस्तों, बहुत ज़्यादा इंजन टक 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 कर रहा वा। तो इंजन चो आवाज़ इदां ही लग रही है जिद्दां कोई इंजन च प्रॉब्लम पै गई होंदी है। इंजन चो इदां ही लग रहा जिद्दां कोई इंजन दे विच प्रॉब्लम पै गई होंदी है, बट इंजन च कोई प्रॉब्लम नहीं। तो यह जो फ्यूल इंजैक्टर आ 4 नंबर का इंजैक्टर इहदा अंदरों खराब हो चुका वा, जाम हो गया वा, न्यूज़ वाली दी जाम हो गई है, इस करके टक टक की आवाज़ कर रही है। डीजल ज़्यादा पैस्टन के उपर स्प्रे कर रहा वा, तो इस करके टक टक की आवाज़ कर रहा वा। तो बाकी तुसीं देखो पिछे बहुत ज़्यादा ये ब्लैक और वाइट स्मोक दिखा रही है, बहुत ज़्यादा दोस्तों ये धुआं कट रही है। बहुत ज़्यादा ब्लैक स्मोक कर रही है गड्डी ये, जिद्दां कि इंजन जी नॉक्स पै गया होंदा इहदा। सारा थल्लों इन्हें काला ही कर दिता वा फर्श। हिसाब जे नाल दे रेस बड़ी ठीक है दोस्तों। ये कर रही है गड्डी, इंजन कर रहा है, टक टक की आवाज़ आ रही है, तो बहुत ज़्यादा इंजन मैस भी कर रहा है, तो टक टक कर रहा वा। ठीक है दोस्तों, असीं ये कैपलर बात कर ला, तो ये 2 नंबर की वापसी भी बहुत ज़्यादा आ दोस्तों। एक साढ़े तो नुकसान हो गया, पाइप टुट गया वा, चलो कोई ना, यदा भी इलाज कर देंगे। तो ये कल्ले कल्ले कैपलर ला के देखिया, तो एक्सीलेटर की आवाज़ हटदी नहीं। देखो तुसीं इहदा कैपलर लाया 1 नंबर का, तो आवाज़ हाले भी टक टक कर रही है। 1 नंबर का कैपलर लाने आ, ठीक है दोस्तों। 1 नंबर का कैपलर लग गया, 2 नंबर का कढ़ते हैं, आवाज़ सुनना टक टक की। ठीक है दोस्तों, 2 नंबर का कैपलर कढ़ता, फिर भी ये आवाज़ आ रही है टक टक की। 2 नंबर भी 3 नंबर का कढ़ते हैं, आवाज़ में फिर भी कोई फर्क नहीं पिया, फिर भी टक टक की आवाज़ आ रही है। ला भी 4 नंबर कढ़ते हैं। ठीक है दोस्तों, आवाज़ बिल्कुल ओके हो गई है, तो गड्डी की मिसिंग भी खत्म हो गई है, तो हुण गड्डी का धुआं भी बिल्कुल खत्म हो गया वा। ठीक है दोस्तों, टक टक की आवाज़ खत्म हो गई है। ये पै गई प्रॉब्लम ये 4 नंबर इंजैक्टर के विच। तो हुण एक्सीलेटर भी दिन्ने आ, हुण धुआं भी इन्हें कोई मारना नहीं, नॉर्मल धुआं दिखाऊगी। ठीक है दोस्तों, धुआं भी इहदा बिल्कुल बंद हो गया वा हुण। ठीक है दोस्तों, तो काफ़ी कस्टमर का कहना होंदा इहदा ईजीआर वाल खराब हो गया, इस करके ब्लैक स्मोक दिखा रही हैं बहुत। ये गड्डी वाले कहते ईजीआर वाल साफ कर दो भी, इहदा ब्लैक स्मोक दिखाती है, बट कई बार इदां होंदा भी इहदा इंजैक्टर में भी प्रॉब्लम होंदी है, इस करके आवाज़ आउण लग जाती है। दे रेस होना तो देखो हुण इंजन सुत्ता पिया चल रहा वा, कोई आवाज़ नहीं आ रही। उसके बाद 2 नंबर की वापसी बहुत ज़्यादा है। ठीक है, हम लाने 4 नंबर का स्टेपलर। ठीक है दोस्तों, फिर लग गया इंजन टक टक कर दे बंद। तो ठीक है दोस्तों, ये मॉर्निंग टाइम स्टार्टिंग भी बहुत ज़्यादा लॉन्ग सी, तो ये 2 नंबर के इंजैक्टर की बैक लीकेज बहुत ज़्यादा, इस करके स्टार्टिंग भी लंबी सी। तो ये हुण लगे हैं इंजैक्टर रिमूव करन, इंजन इंजैक्टर पट के भेजन लगियां सर्विस लई। तो तुहानूं फिर दिखाउने बाद विच वीडियो। ठीक है दोस्तों,
तो वीडियो वधिया लगी तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना। और ब्लैक स्मोक वाइट स्मोक दिखा रही है। ठीक है दोस्तों, भेज देना इंजैक्टर ਨੂੰ ਸਰਵਿਸ ਹੋਣ ਲਈ। ਤੇ ਬਾਕੀ ਤੁਸੀਂ ਮੇਰੇ ਹੋਰ ਵੀ ਵੀਡੀਓਜ਼ ਟਾਟਾ ਸਫਾਰੀ ਤੇ ਹੋਰ ਵੀ ਮੈਕਸਿਮਮ ਵਗੈਰਾ ਤੇ ਮਹਿੰਦਰਾ ਦੀ ਗੱਡੀਆਂ ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ ਬੈਕ ਲੀਕਸ ਤੇ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਲੌਂਗ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਤੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਸੇਮ ਇਹੀ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਇੰਜੈਕਟਰਾਂ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਤੇ। ਬਾਕੀ ਵਾਈਟ ਸਮੋਕ ਤੇ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਤੁਸੀਂ ਸਵਿਫਟ ਡਿਜ਼ਾਇਰ ਆਰਟਿਕਾ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਮੈਂ ਵੀਡੀਓ ਅਪਲੋਡ ਕੀਤੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਵਾ। ਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਇੰਜੈਕਟਰਾਂ ਨੂੰ ਭੇਜਦੇ ਆ ਸਰਵਿਸ ਹੋਣ ਲਈ ਤੇ ਬਾਅਦ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਵੀਡੀਓ। ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਵਧੀਆ ਲੱਗੀ ਤਾਂ ਪਲੀਜ਼ ਵੀਡੀਓ ਨੂੰ ਲਾਈਕ ਕਰਨਾ और चैनल ਨੂੰ ਸਬਸਕ੍ਰਾਈਬ ਕਰਨਾ। तो हाँ जी दोस्तों, इंजैक्टर ये बन के आ गया, सर्विस होके आ गई इंजैक्टर। ठीक है दोस्तों, तो डीजल फिल्टर भी नवा लिया वा। जो ये फ्लू अपने फ्यूल टैंक का फ्लूट होंदा दोस्तों, फिल्टर होंदा अंदर होंदा, वो भी असीं क्लीन कर दिता वा। आ रहा डीजल फिल्टर भी असीं नवा मंगवा लिया, मेड इन कोरिया ओरिजिनल डल हुंडई का। इसका बॉक्स प्राइस देखो 1898 प्राइस है। आ दोस्तों रहे फ्यूल इंजैक्टर। ठीक है दोस्तों, तो इन्हों का खर्चा काफ़ी आ गया वा। तुसीं कमेंट करके जरूर दस्सिओ मकैनिक भाई भी कितना आ सकता खर्चा इन्हों ते। ते बाद में मैं लास्ट वीडियो के दसदा तुहानूं कितना खर्चा है इन्हों ते। ठीक है दोस्तों, तो हुण ये करते हैं सफाई। बाकी तो इंजैक्टर पाइप वगैरह पूरे चंगी तरह डीजल मार के हवा मार के पानी मार के क्लीन कर लिया। तो पूरी चंगी तरह सफाई नाल इंजैक्टर फिट करने, कोई कचरा वगैरह नहीं होना चाहिए पाइपों के। ठीक है दोस्तों, डीजल फिल्टर भी करदा चेंज करते चेंज तो खोल रहे हैं डीजल फिल्टर। तो ठीक है दोस्तों, बाकी होलों की चंगी तरह सफाई कर लेनी है। थलों वाशर वाला फेस पूरा चंगी तरह क्लीन कर लेना चाहिए वा। तो वाशर दी नवीं भावें पुरानियां कट दित्तियां वा वाशर नाल। दोस्तों थोड़ी वाशर लावांगे ग्रीस, वाशर डिगन हल्की जी ग्रीस ला लेनी है। करते हैं बहुत टाइट panggil senangnya dia bisa tapi bayar pun layak itu nah dosto diesel lagi apa ठीक है लाउने पाइप चल रख बैटरी एमरॉन बहुत टॉप की कंपनी बैटरी है चल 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 कर राइट नाम ले दरवाजा खोलने चलो बस और करा दूंगा
बस चलो जी बस चल बस चलो कर दे बैक कर दे मार चल को बस मेरी ऐसे करके फ्रेंड लगा के इसको ढक देना पूरा, थोड़ा सा टाइट लगता है। ठीक है फ्रेंड, तो अब मारते हैं सिर्फ। तो दोस्तों ਇਹਦੀ 에ਅਰ ਕਢਵਾ ਦਿੱਤੀ ਹੈ ਇੰਜੈਕਟਰਾਂ ਦੀ ਤੇ ਕੈਪਲਰ ਵੀ ਲੱਗ ਗਿਆ ਤੇ ਹੁਣ ਇਹਦੀ ਮਾਰਦੇ ਆਪਾਂ ਸੈਲਫ। ਤੇ ਚਲੋ ਵੀ ਮਾਰ ਸੈਲਫ, ਦੇਖੀਏ ਆਵਾਜ਼ ਇਹਦੀ। ਲਓ ਜੀ ਦੋਸਤੋ, ਗੱਡੀ ਬਿਲਕੁਲ ਪਹਿਲੀ ਸੈਲਫ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਈ ਆ, ਕੋਈ ਮਿਸਿੰਗ ਨਹੀਂ ਇੰਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਇੰਜੈਕਟਰਾਂ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਬਿਲਕੁਲ ਓਕੇ ਹੋਈ ਆ, 1 ਨੰਬਰ ਹੋਈ ਆ, ਕੋਈ ਮਿਸਿੰਗ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਟਕ ਟਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਹੀਂ। ਪਹਿਲਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਦੇਖਿਆ ਹੀ ਆ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਟਕ ਟਕ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀ, 4 ਨੰਬਰ ਦਾ ਇੰਜੈਕਟਰ ਖਰਾਬ ਹੋ ਚੁੱਕਾ ਸੀਗਾ। ਤੇ ਕੋਈ ਥੱਲੋਂ ਕੋਈ ਵਾਸ਼ਰ ਵਗੈਰਾ ਨਹੀਂ ਲੀਕ ਕਰ ਰਹੀ, ਐਨ ਓਕੇ ਰਿਪੋਰਟ ਆ। ਫਿਰ ਮਾਰ ਬੰਦ ਕਰਕੇ, ਫਿਰ ਮਾਰਦੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਦੋਸਤੋ, ਗੱਡੀ ਹਾਫ ਸੈਲਫ ਸਟਾਰਟ ਹੋ ਗਈ ਆ। ਬਾਕੀ ਇਹਦੀ ਬੈਕ ਲਿਗਸ ਦੇਖਦੇ ਆ। ਲਾਇਓ ਬੈਕ ਲਿਗਸ ਹੌਲੀ ਹੌਲੀ। ठीक है दोस्तों, बैक लेग भी बिल्कुल ओके आ। पहला तो 2 नंबर की बैक लेग देखी बहुत ज़्यादा सी, एंड चारों इंजैक्टर की बैक लेग बिल्कुल ओके आ, कोई ज़्यादा नहीं गी, बिल्कुल सही जो चाहिए है कंपनी की। बाकी देखते हैं पिछे जो स्मोक दिखा रही थी पहला बहुत ज़्यादा, हुण देखते हैं स्मोक चेक करते हैं। दियो एक्सीलेटर दियो। ठीक है दोस्तों, कोई स्मोक नहीं, हुण एन 1 नंबर काम हो गया इंजैक्टर का, एन फुल वधिया सर्विस हुई है इंजैक्टर की। ते कोई मीटर दे विच चैक लाइट वगैरह नहीं गी, कोई चैक लाइट नहीं ये विच। ते गड्डी 1,08,887 किलोमीटर चली है। बाकी यदि हम टेस्ट ड्राइव लेने आ तो गड्डी दी ओके आ। स्कैनर दे विच जो भी फॉल्ट कोड होगा तो क्लीयर करांगे ते गड्डी फिर वाश करा के तो कस्टमर को देवांगे। गड्डी बिल्कुल ओके हो गई है हुण। बाकी ये दोस्तों जो आप डीजल माड़ा पै जाता ना फिल्टर चेंज नहीं करवाते तो उदों ये प्रॉब्लम आती है इन्होंने। बाकी डीजल फिल्टर तो डीजल वधिया पैना चाहिए था, कोई प्रॉब्लम नहीं इन्होंने आती फिर। ठीक है दोस्तों, ये वीडियो वधिया लगी तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना और चैनल मेरे को सबसक्राइब कर देना और अपने यारों दोस्तों चैनल मेरे को शेयर कर देना। दोस्तों वीडियो को शेयर कर देना। मिलते हैं फिर नवी वीडियो च।